अरे वहां तो बहुत सारे बिल्ली के बच्चे हैं। अब मैं घर कैसे जाऊं? लगता है सबके सब सो रहे हैं। चुपके से निकल जाता हूँ। भाई भाई देखो, एक चूहा। चलो पकड़ते हैं उसे। मम्मी बचाओ बचाओ मुझे इन बिल्लियों से। चूहे हमसे भाग के कहाँ जाएगा? आज तो तुझे पकड़ के ही छोड़ेंगे। इस घर में छुप जाता हूँ, फिर वो बिल्ली के बच्चे मुझे नहीं ढूंढ पाएंगे। अरे ये बिल्ली की आवाज कहाँ से आ रही है? दोस्तों वो देखो बिल्ली के बच्चे। ये बिल्ली के बच्चे बाल्टी के पास क्या कर रहे हैं? लगता है वहां कुछ तो है। चलो चल के देखते हैं। वो देखो दोस्तों, एक चूहा। लगता है इस चूहे के पीछे पीछे ये बिल्ली के बच्चे घर में घुस गए हैं। अरे ये चूहा तो अलमारी में घुस गया। अरे अरे बचाओ बचाओ मम्मी, बचाओ बचाओ मम्मी, मम्मी बचाओ, मम्मी बचाओ। नहीं मम्मी बचाओ। अरे बिल्ली के बच्चे तो अलमारी का सारा सामान खराब कर देंगे। चलो उन्हें पकड़ के लाते हैं। हाँ जल्दी चलो, छोड़ दो ना मुझे प्लीज। मुझे मम्मी के पास जाना है। मम्मी प्यारी बिल्ली के बच्चों, छोड़ दो उसे। हम तुम्हें दूध पिलाएंगे। ये बिल्ली के बच्चे कितने प्यारे हैं। देखो कितने प्यार से ये दूध पी रहे हैं। इतनी शैतानी करोगे तो नीचे गिर जाओगे। चुपचाप बैठे रहना, यहीं मैं खिला लेने जा रही हूँ। मम्मी चली गई। अब थोड़ा घूम के आता हूँ। मम्मी सोते सोते प्यास लग गई, पानी पी लेता हूँ। वो रहा पानी का बोतल। ये क्या, पानी का बोतल कहाँ चला गया? चिंटू ये कैसी आवाज है? चिंटू ये तो किसी बंदर की आवाज है। लगता है घर में कोई बंदर घुस आया है। लगता है आवाज इस टेबल के नीचे से आ रही है। वो रहा बंदर। चलो निकालते हैं इसे। ए बंदर चल बाहर आजा। हश हश हट हट मम्मी, लगता है ये ऐसे नहीं आएगा। हट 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 हंस निकाल टेबल के नीचे से। अरे ये बंदर तो डंडा पकड़ के खींच रहा है। पकड़ो मुझे, पकड़ो। अरे ये बंदर तो किताब ले गया। जल्दी पकड़ो उसे। रुक जा बंदर, किताब वापस कर दे हमें। शिवा पकड़ उस बंदर को, उसने हमारा किताब चुरा लिया। हाँ पकड़ता हूँ। अरे ये क्या? ए बंदर छोड़ दे मुझे, छोड़ दे। ही नहीं मम्मी, नहीं बचाओ, नहीं नहीं छोड़ दे मुझे। बंदर छोड़ दे। ये बंदर तो बहुत शैतान है। चलो कोई बात नहीं, मिल गया किताब।